इंजन को खोले बगैर सारी प्रॉब्लम इंजन की हम ख़त्म करेंगे। जो इंजन गर्म हो जाता है, ज़्यादा इंजन आवाज़ करने लगता है, ज़्यादा स्पीड नहीं पकड़ती, ऊंचाई की तरफ चढ़ता नहीं है मोटरसाइकिल, सारा कुछ आपको इसी वीडियो में डिटेल से बताऊंगा। तो आपसे गुजारिश है वीडियो आप पूरी देखें। चैनल पर फर्स्ट पर आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक दें तो लाइक कर दें, प्यारा सा कमेंट भी कर दें। कौन कौन से फॉल्ट हैं सारा कुछ आपको स्टेप बाय स्टेप बताता रहूँगा। जितना भी पुराना मोटरसाइकिल, अक्सर मोटरसाइकिल में ये प्रॉब्लम आती रहती है। अगर आप ये पूरी वीडियो देखेंगे तो इंशाल्लाह आप अपना हज़ारों रुपये का ख़र्चा बचा के कुछ ही पैसे लगा के अपनी बाइक को फिट कर सकेंगे। इंजन भी आवाज़ सुने किस तरीके से आवाज़ कर रहा है। रिंग पिस्टन ठीक है इसके, क्योंकि किक प्रेशर से है, किक जैसे ही मारते हैं तो ज़ोर मारते हैं। ठीक है, सबसे पहले इसकी गेज खोल के आपने इसका ऑयल देखना है कि इसके इंजन में ऑयल है या नहीं, कि वो इतने गर्म हो रहा है। इंजन में ऑयल मौजूद है दोस्तों, ये देखें। ठीक है, अब इसको लगा दें। उसके बाद आपने ऊपर वाले से टैप कवर को खोल लेना है। अब इसको स्टार्ट करते हैं, यहाँ से ऑयल आता है नहीं आता। ये देखें, इंजन में से ऑयल बाहर नहीं निकल रहा। इसका क्या प्रॉब्लम है आज की वीडियो में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। पहले जो हमें इसका फॉल्ट टेस्ट करना है वो ये कि इसका ऑयल हेड तक पहुंचाना है। पहले हम इसका टॉपिंग ढूंढेंगे जो इसका ऑयल ऊपर की तरफ हेड में क्यों नहीं आ रहा। उसके लिए आपको मैग्नेट कवर, मैग्नेट प्लेट खोलनी पड़ेगी। ये देखें दोस्तों, जो इंजन के ऑयल नहीं उठा रहा था, हेड की तरफ नहीं आ रहा था, छोटी सी गलती की वजह से। ये देखें 200 रुपये की ये गरारी आती है, जिस वजह से ये ख़त्म हो गई थी। बाइक आवाज़ करने लग गई थी तो कस्टमर ने नहीं दिखा, इसने कहा आज जाऊंगा कल जाऊंगा, इसी तरह करते करते तो 1-1.5 माह हो गया है। जिस वजह से ये फिर बिल्कुल ख़त्म हो के यहाँ पे ये देखें इसके दांत बिल्कुल नहीं आए, ख़त्म हो गई थी, जिस वजह से ऑयल इसके अंदर नहीं आ रहा। इसका प्रॉब्लम यही है, जो ऑयल नहीं उठा रही थी। तो उसके बाद इसी टाइमिंग चेंज ये देखें ख़राब हुई पड़ी, आपको ये भी रिप्लेस करनी पड़ी, क्योंकि इससे दांत जैसे ही ख़त्म होते हैं फिर टाइमिंग चेन भी रगड़ीती रही। अब यही टाइमिंग चेन इस्तेमाल करना चाहें तो चल तो जाएगी, लेकिन बाइक आवाज़ करने लगेगी। मेन इम्पोर्टेंट बात वो है कि बाइक जो है ना, तीसरा गियर, चौथा गियर हो चाहे पहला गियर हो, अपना जो है ना चढ़ाई की तरफ ऊपर चढ़ती नहीं है। वो क्या है वो आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपने ये टाइमिंग चेन वगैरह को रिप्लेस करना है। अगर ये वीडियो नहीं देखी, इसके तरीका पता नहीं है, तो उसका वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन और एंड में डाल दूँगा, किस तरह इसकी टाइमिंग चेन वगैरह चेंज करनी है और गरारी तब्दील करनी है। ठीक है, आपको बताने का मतलब यही होता है कि ताकि आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो, फॉल्ट का पता चल लग सके आपको। जैसे हम न्यू डाल देंगे तो फिर उसके बाद होगा गाड़ी गरमैश बंद कर देगी, लेकिन वो प्रॉब्लम वैसे ही हमारी रह जाएगी। जो हम चढ़ने की तरफ बाइक को जितना भी एक्सीलेटर दें, चाहे पहला गियर हो चाहे दूसरा हो, बाइक ऊपर की तरफ चढ़ती नहीं है। वो आपको आगे बताता हूँ। ये देखें दोस्तों, ये टाइमिंग चेन है, ये भी हमने न्यू डालनी है, रिप्लेस करनी है। अगर 72 नंबर का आपका सिलेंडर है तो फिर आपने 82 नंबर की लगानी है। अगर आपका 78 नंबर का सिलेंडर है तो फिर आपने 84 नंबर की टाइमिंग चेन लगानी है। ये इसके अंदर हम जो है ना एल पम्प, गरारी भी क्रोन लिफान कंपनी की, रोलर रबड़ भी और टाइमिंग चेन भी, ये भी न्यू डाले। अगर टाइमिंग चेन न्यू नहीं डालते तो फिर इंजन आवाज़ करने लगता। इसी वजह से हम इसकी टाइमिंग चेन भी साथ रिप्लेस कर रहे हैं। ये देखिए आप, न्यू गरारी है, कितनी इसके दांत बड़े हैं। पुरानी गरारी की इतनी हालत हो चुकी है, जिस वजह से ऑयल बाइक नहीं उठा रही थी। सारा कुछ फिट करने के बाद अब स्टार्ट किया मोटरसाइकिल को। अब इसका टैबलेट कवर खोल के देखते हैं इसमें ऑयल बाइक उठा रही है नहीं उठा रही है। बाइक ऑयल उठा रही है, लेकिन जो आवाज़ें आ रही हैं हेड में से आ रही हैं। इसका आपने हेड खोलना है, सलेंसर खोलना है, सलेंसर के बाद वहीं टाइमिंग गरारी को खोलना है आपने। ये 4 बोल्ट खोल के हेड को बाहर निकलना है। फिर आपको दिखाता हूँ किस वजह से बाइक जो है ना पावर नहीं पकड़ रही थी, ठीक है, ऊंचाई की तरफ नहीं चढ़ रही थी, और ये आवाज़ क्यों कर रही थी। को खोलने के बाद दोस्तों आपने ये वाला 8 mm के बोल्ट खोल लेने हैं। ये दूसरे वाला भी टैबलेट कवर खोल लेना है आपने। उसके बाद आपको 13 mm का बोल्ट, 12 mm का एक ही होती है इसकी जो चूड़ी, इसमें से आपने थोड़ा सा घुमाना है।
ठीक है, इसमें पिन लगी होती है जिसमें चूड़ी वगैरह मौजूद होती है, तो पिन बाहर आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो पिन्ने निकालने के बाद आपने ये राकर निकाल लेना है दोस्तों। जैसे हमने ये पिन निकाली है, जैसे चीड़ी इसको बोलते हैं हम, यहाँ पे देखिए इसके फेस को रगड़ खाया पड़ा हुआ है। ठीक है, यहाँ से ऑयल नहीं आ रहा था हेड में, जिस वजह से ये चलती रही, ये केम चिड़ियाँ घिसती रहेगी, ये केम चिड़ियाँ इसको बोलते हैं। ठीक है, दूसरी वाले को निकालते हैं, ये देखें दूसरी वाले की भी वैसे हालत हुई है। थोड़ी बहुत होती तो हम पॉलिश करा लेते, लेकिन ये देखें पूरी की पूरी ख़त्म हुई पड़ी है। उसके बाद जी इसकी अब निकालते हैं केम को। ये देखें केम को जैसे हमने बाहर निकाला, ये देखें ये इसके घोड़े जो है ना केम के, ये घिसे हुए हैं, ये ख़त्म हुए पड़े हैं। तो मैंने आपको पहले बताया था कि इसका इंजन नहीं खोलना, इंजन खोलना होता है तो मुकम्मल खोलना पड़ता है। ठीक है ना, तो हमने सिर्फ एक प्लेट खोली है या फिर हेड को बाहर निकाला है। इंजन होता है पूरा, पिस्टन करा लिया, करिंग करा ली, गराने को काम करा लिया, इसको इंजन नहीं बोलते। ठीक है, सिर्फ हेड का काम किया या फिर टाइमिंग चैन डाली है। तो पहले मैंने आपको बताया ना कि इंजन को खोले बगैर। ठीक है, कुछ दोस्त भाई कमेंट्स करते हैं तो भाई आपने इंजन को खोले बगैर था, ये तो इंजन आप खोल चुके हैं, ये इसको इंजन पूरा नहीं खोलना, ये हमने सिर्फ हेड ही खोला है। इसको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, ये अभी आपने रिप्लेस करनी है। ठीक है, ये मेरे पास जेनवन पड़ी हुई थी केम, क्योंकि मैंने इससे थोड़ी ऊपर लगाई थी 27 नंबर की अपनी बाइक में, जिस वजह से ये मेरे पास जेनवन है। तो इसमें फिर ये डालूँगा, इससे गोटे देखिए कितने बड़े हुए हैं। ठीक है ना, ये वाले, और इसके देखें कितने घिसे पड़े हुए हैं, जिस वजह से बाइक स्टॉक नहीं बना रही थी, पूरा प्रेशर नहीं बना रही, जिस वजह से बाइक जो है ना ज़ोर नहीं लगा रही थी, मतलब स्पीड भी नहीं मार रही थी और ऊपर ऊंचाई की तरफ चढ़ती भी नहीं थी। ये सारा प्रॉब्लम इनकी वजह है, चिड़ियाँ घिसी थी। अब इनको हम न्यू डालेंगे, न्यू शू डाल के जिस तरह हमने खोला है उसी तरह इसको फिटिंग करना है, फिर आपको दिखाते हैं। इंजन की आवाज़ भी खामोश हो जाएगी, बाइक में भी पावर आ जाएगी। अगर आपके पास बुर्श वाला हेड है तो आपने बुर्श वाली केम लेनी है, अगर आपके पास बैरिंग वाला हेड है तो फिर आपने बैरिंग वाला लेना है। ठीक है दोस्तों, ये चाइना बाइक है, चाइना बाइक में अक्सर तो यही केम लगी होती है बैरिंग वाली। ठीक है, वो भी आपने लाजमी चेक करनी है, जो कि हमने निकाली हैं, क्योंकि इसमें ये सीज़ हुई पड़ी हैं, क्योंकि ऑयल नहीं आ रहा था, ऑयल की वजह से इतनी सारी चीज़ें ख़राब हो गई थी। ठीक है दोस्तों, इसको भी आपने रिप्लेस करना है। ये क्रोन लिफान कंपनी का आपने सामान यूज़ करना है, तो इसकी प्राइस भी बहुत कम होती है और क्वालिटी भी अच्छी है। देखें कितनी पॉलिश हुई पड़ी, बिल्कुल यहाँ पे अगर इस तरह हाथ फेरेंगे ना तो आपको हल्का हल्का अटकेगा। पुरानी वाली जो नई वाली होगी तो इस तरह स्लिम स्लिम आपको महसूस होगा। ये देखें आपने चीड़ें, न्यू चीड़ें देखें इसकी कितनी पॉलिश हुई पड़ी हैं, ये देखें बिल्कुल नहीं है। और ये पुरानी वाली को देखें कितनी घिसी पड़ी हुई हैं, जिस वजह से बाइक ज़ोर नहीं लगा रही थी, स्पीड नहीं पकड़ रही थी और ऊंचाई की तरफ नहीं बढ़ रही थी, चढ़ नहीं रही थी। ठीक है दोस्तों, इसको आपने वैसे ही लगा लेना जिस तरह हमने खोला था। ये जो चूड़ी वाला हिस्सा है ना, आपने बाइक की तरफ निकलना है ताकि दोबारा निकालें जो सही, ताकि आसानी हो। इसमें ऑयल वगैरह आपने लाजमी लगाना है। तो इसी तरह हेड हमारा मुकम्मल हो चुका है। टाइमिंग वगैरह किस तरह करनी है वो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आंसर भी मैं डाल दूँगा किस तरह इसकी टाइमिंग करनी है इस गरारी की। तो हेड को जिस तरह खोला था इसको वैसे बाकी फिटिंग करनी है, इसके टैप एडजस्ट करना है बस। आप जी पहले भी मैंने आपको दिखाया था ऑयल लाजमी हेड में से आना चाहिए, जो ऑयल नहीं आ रहा था इसी वजह से इतना सारा बाइक का नुकसान है। मुकम्मल फिट करने के बाद अब आवाज़ सुने इसकी। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप अच्छे से जान चुके होंगे मुकम्मल इंजन खोले बगैर हम किस तरह फिट कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर दें, चैनल पर फर्स्ट बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, प्यारा सा कमेंट भी कर दें। मिलते हैं फिर न्यू वीडियो के साथ, न्यू टॉपिक के साथ। अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।